बड़ी खबर जान लीजिए। कफ सिरप पीने से बच्चों की मौत मामले को लेकर एनएचआरसी ने इस मामले में नोटिस जारी कर दिया है और अपडेट ये है कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश सरकार को नोटिस जारी किया गया एनएचआरसी की ओर से। बच्चों की मौत के मामलों के जांच करने के निर्देश दिए गए हैं और अगर खांसी की दवा मिली हुई यानी कि कंटेमिनेटेड मिली है या फिर स्पूरियस पाई गई यानी कि नकली पाई गई है तो उसकी बिक्री पर तुरंत रोक लगाई जाए। सभी राज्यों की रीजनल लैब्स दवाओं के नमूने इकट्ठे कर टेस्ट रिपोर्ट तैयार करें, ये भी कहा गया है एनएचआरसी की ओर से। और ये भी कहा गया है कि नकली दवाओं की सप्लाई कैसे हुई है इसकी जांच हो। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश सरकारों को ये नोटिस दिया है। आयोग ने दूषित कफ सिरप के कारण बच्चों की मौत के आरोपों की जांच करने और नकली दवाओं की बिक्री पर तत्काल प्रतिबंध लगाने का निर्देश दिया है। एनएचआरसी ने भारतीय औषधि महानियंत्रक यानी कि डीजीसीआई, केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन सीडीएचसीओ, स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय डीजीएचएस, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय को नकली दवाओं की आपूर्ति की जांच का आदेश देने के लिए कहा है। इसके साथ ही सभी यहाँ पर आपको जानकारी दें कि राज्यों में सभी क्षेत्रीय प्रयोगशालाओं को नकली दवाओं के नमूने एकत्र करने और परीक्षण रिपोर्ट प्रस्तुत करने के निर्देश भी दिए गए हैं। नोटिस में यह भी लिखा गया है कि मध्य प्रदेश और राजस्थान के कुछ जिलों में कथित तौर पर कफ सिरप पीने से 12 बच्चों की मौत मामले में एक्शन लेने की मांग वाली शिकायत मिली है। सभी संबंधित विभाग जल्द कार्रवाई कर जवाब दें। तो ये बड़ी अपडेट है इस मामले में, क्योंकि परिवार वाले आरोप लगा रहे हैं इस मामले में कि कफ सिरप पीने से जान गई है, लेकिन जो रिपोर्ट में बात सामने आई है वो एकदम ऑपोजिट है। ऐसे में जब ये मामला लगातार हम देख रहे हैं कि गर्माता जा रहा है, इस पर संज्ञान लिया गया एनएचआरसी की ओर से और नोटिस जारी किया गया है राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की सरकार को। बच्चों की मौत मामले में जांच के निर्देश दिए गए हैं एनएचआरसी की ओर से और ये कहा गया है इस रिपोर्ट में कि अगर दवाई कंटेमिनेटेड मिलती है, नकली मिलती है, तो उसकी बिक्री पर तुरंत प्रभाव से रोक लगाई जाए। इसके अलावा टेस्ट रिपोर्ट तैयार कर, नमूने इकट्ठा कर टेस्ट रिपोर्ट तैयार करें और ये भी पता करने के लिए कहा है कि सप्लाई कैसी हुई है नकली दवाओं की, इसकी भी जांच हो। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की सरकारों को ये नोटिस दिया है।